वेलकम टू एग्ज़ाम स्टडी। सभी को मेरा नमस्कार। जिस तरह से आप लोगों ने सपोर्ट किया है, फीडबैक दिया है एसएससी सीएचएसएल की टाइपिंग का, तो उसी के अकॉर्डिंग ये इस वीडियो को मैं क्रिएट कर रहा हूँ। कई लोगों ने कहा है कि सर एसएससी का उसको फीडबैक दीजिए कि मतलब जो कीबोर्ड थे उनके किस टाइप के कीबोर्ड थे। तो आप लोगों के कमेंट के आधार पर मैंने इस वीडियो को बना रहा हूँ। चलिए देखते हैं। आप लोग के लिए एक पिटीशन तैयार की करवाई हम लोगों ने, इसको दिखाता हूँ मैं आप लोग को। तो सबसे पहले ये देखिए कि जो मैंने वीडियो बनाई थी टाइपिंग के रिकॉर्ड में, तो उसमें कई सारे कमेंट आए हैं। वो मैं आप लोग को दिखाता हूँ पहले कि इन्होंने कहा है कि ये प्रेम शर्मा है, इन्होंने कहा है बहुत गलत हुआ इस बार, इससे अच्छा टाइपिंग रीजनल ऑफिस में, क्योंकि रीजनल ऑफिस में जो भी होती थी टाइपिंग, वहाँ पे तुरंत वो लोग टाइपिंग कीबोर्ड बदल के देते थे। आप जिस ब्रांड का कहते हैं वो तुरंत वहाँ पे टाइपिंग कीबोर्ड अरेंजमेंट करते थे। और यहाँ पे इस बार जो टीसीएस की सेंटर थे वहाँ पे कोई भी चेंजमेंट नहीं कर रहे थे। कहते जो है इसी टाइप के कीबोर्ड हम लोग चेंज करके दे देंगे। ऐसा मैंने वीडियो में बताया। तो कई लोग हेट फैला रहे हैं कि जैसे इनका देख लीजिए कि ये कह रहे हैं आलोक राणा, ये हेटेड मत फैलाओ यार। इनका सेंटर सही जगह पड़ा होगा, इनको सही कीबोर्ड मिल गया होगा, इसलिए इनका सही गया होगा, इसलिए बोल रहे हैं कि हेटेड मत फैलाओ। पता नहीं इनको कैसे हेटेड लग रहा है। जी भैया, आपका पेपर हो गया है सही, तो इसमें आपको हेटेड कैसा लग रहा है? किसी का नहीं हुआ है सही तो कह रहा है कि नहीं सही है भैया। जैसे देखिए ये संजीव घोष का आया कमेंट कि पत्थर जैसा कीबोर्ड था। अब हमने इनसे तो कहा नहीं था कि भैया आके यहाँ बताइए कि पत्थर जैसा कीबोर्ड था। इनको पता नहीं कहाँ से हेटेड लग रहा है। बाकी आप लोग खुद ही समझदार हैं। भाई मेरा 52+, ये गौरव शर्मा ने बोला कि भाई मेरा 52+ स्पीड है घर पर, टेस्ट में 55+ हो गई। सेम एसर का ही कीबोर्ड था, मेरी 6 मिनट में कंप्लीट हो गई थी, मतलब इनकी टाइपिंग कंप्लीट हो गई। तो इनका सेंटर अच्छा हुआ होगा, इनका कीबोर्ड सही था। नए कीबोर्ड लगे होंगे वहाँ पे, नया सेंटर बनना होगा, या फिर एसी रूम होंगे। एसी रूम कंप्लीट लॉक होते हैं तो वहाँ पे डस्टिंग थोड़ी कम जाती है, इसलिए सही कीबोर्ड होगा। तो इनकी सही टाइम पे कंप्लीट हो गई। और जैसे ही देखिए ये कह रहे हैं जुनैद खान, मेरा कीबोर्ड तो बढ़िया था, हार्ड था थोड़ा, बट नो प्रॉब्लम। तो इनका अरेंजमेंट, इनकी टाइपिंग स्पीड ज़्यादा होगी इसलिए इन्हें कंप्लीट कर लिया होगा। और ये देखिए आलोक राणा का कमेंट आया कि टीसीएस एंड एसएससी ने बहुत ही अच्छे से एग्ज़ाम कराया है। अगर किसी का ख़राब था कीबोर्ड तो वो दूसरे से ले सकता था, जैसे वहाँ पे बट रहे थे, जैसे हम लोग खुद वहाँ पे जाके उठा सकते थे। बगल में वैसे ही कीबोर्ड थे, जैसे डस्टिंग वाले दूसरे थे, जैसे मतलब ये किसी को प्रोवाइड थे, बगल में भी उसी टाइप के डस्टिंग वाले कीबोर्ड लगे थे। कोई अलग से वहाँ पे नए कीबोर्ड नहीं ला के रखे थे कि ला के नए कीबोर्ड दे देंगे। अब पता नहीं ऐसे मतलब इस स्टेज पे आके कैसी बात कर लेते हैं ये लोग। और शुभम कुमार ने रिप्लाई किया इनके कि आपका अच्छा सेंटर गया होगा, इसका मतलब ये तो नहीं है कि सबका अच्छा ही मिला होगा। सही बात बोली इन्होंने बिल्कुल, कि अगर आपका सेंटर अच्छा है तो ये थोड़ी ना सबका सही होगा। मैंने सबके लिए बोला नहीं था, पता नहीं ये लोग किस तरह से बातें बोलते हैं। ठीक है, लेकिन क्या करना है, अपनी अपनी लड़ाई है, खुद लड़नी पड़ती है। बोलने से पहले कंफर्म कर लो। किसी ने भी पनकी कानपुर सेंटर के स्टूडेंट से पूछा नहीं है। तो इन्होंने आगे कमेंट बताया, लेकिन इन्होंने कहा कि कानपुर के अधिकतर सेंटर में यही प्रॉब्लम थी कि वो लोग कीबोर्ड चेंज नहीं कर रहे थे। और फिर आगे उनका फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन, इन्होंने कहा था जैसे कि आप लोगों की तैयारी नहीं है, मौज लेने आते हैं पता नहीं। देखिए क्या क्या करते हैं कि फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन 1 ईयर से प्रैक्टिस कर रहा हूँ और जनपैक्ट में हूँ, कर रहा हूँ बटन ब्लॉक करके। भगवान भी टाइपिंग नहीं कर सकता है। हाँ, एक प्रॉब्लम ये कॉमन प्रॉब्लम कमेंट में बताई गई कि जो लास्ट में स्पेस बार था वो लॉक हो गया था, वो क्लिक ही नहीं हो रहा था। पता नहीं क्या प्रॉब्लम थी। कई लोगों ने कहा कि कीबोर्ड भी चेंज कराएं, लेकिन कीबोर्ड चेंज करने के बाद तब भी वो प्रेस नहीं हो रहा था, जिससे कई लोगों की टाइपिंग डिस्टर्ब हो गई। तो इसके रिकॉर्डिंग बहुत लोगों ने कहा कि सर एसएससी कंप्लेन करिए, लेकिन हम लोगों ने एक पटिशन इसके रिफॉर्म में तैयार की है। तो जैसे दीपक कुमार भारती कह रहे हैं कि एग्ज़ाम को कैंसिल कर देना चाहिए बिकॉज कीबोर्ड ठीक नहीं थे। काइंडली रेज योर वॉइस फॉर कैंसिल द एग्ज़ाम फ्रॉम पटना। तो खाली कानपुर के ही नहीं कीबोर्ड ख़राब थे। ये देखिए पटना से भी एक मैसेज आया कि पटना, बहुत सारे मैसेज आए, मैंने इसमें से कुछ उठाए हैं। जैसे शुभम कुमार सिंह ने कहा कि पनकी कानपुर सेंट्रल का कुछ करना होगा, लेट्स कम टुगेदर एंड स्टार्ट कैंपियन। तो आप लोग की इसी टाइप के कमेंट के कारण हम लोगों ने एक पटिशन तैयार की है, जिसका मैं लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अभी दूंगा। तो ये जैसे माना करें कि भाई मेरा भी यही सेंटर था, बहुत ही घटिया कीबोर्ड था, 216 मार्क्स मिट्टी में मिल गए। इनके 216 नंबर बन रहे थे। कुछ लोग कह रहे थे कि कितने नंबर तुमने टाइपिंग भी दी है, फर्जी कमेंट दे रहे हो, पता नहीं क्या क्या बोल रहे थे।
तो देखिए भाई ने बताया कि मानो भाई ने कि 216 मार्क्स मिड टर्म मिल गए, इनके नंबर अच्छे हैं काफ़ी। एसके बोल रहे हैं यहाँ पे, मेरा सेंटर TCS आईओन डिजिटल जोन IDZ दादरानगर पनकी कानपुर में था, सारे कीबोर्ड जाम थे, बहुत ही ज़्यादा हार्ड। तो इनका भी कीबोर्ड प्रॉब्लम कर रहा था, इसको चेंज नहीं किया गया होगा। सोनाली गुप्ता बोले यहाँ पे, यू आर राइट, मेरा भी यही ऐसी ही कोई प्रॉब्लम, मेरे में ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। इनको सही सेंटर मिल गया होगा, पता नहीं, जो भी जिसकी प्रॉब्लम हुई है वो अपनी अपनी प्रॉब्लम शेयर किया है, तो मैंने वो आप लोग को दिखा दिया है प्रॉपरली। तो आप लोग की कंप्लेंट पहुंचाने के लिए एक हम लोगों ने पिटीशन रेडी की है, तो ये मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। आप लोग इस पिटीशन पे क्लिक करके अपना अपना साइन इन कर सकते हैं। तो ये पिटीशन कंप्लीट कर दिया मैंने कि वी वांट रिकंडक्ट SSC CHSL 2018 स्किल टेस्ट। इसमें कॉमन सी बात है, वो लोग तो लॉगिन करेंगे नहीं, ना ही वो साइन करेंगे जिनका टाइपिंग टेस्ट क्लियर हो चुका है। अब लेकिन अपनी अपनी समझ की बात है कि कभी ना कभी तो आप भी फंसोगे किसी कोई ना कोई एग्ज़ाम में। मान लीजिए डिले कर देंगे आपके, अगर आपकी ज्वाइनिंग डिले कर देंगे, तो आप भी किसी ना किसी से चिल्लाएंगे कि आवाज़ उठाइए आवाज़ उठाइए, तब आपका भी कोई नहीं साथ देगा। तो अगर अगर थोड़ी सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो आप लोग भी इसमें साइन इन करेंगे इस पिटीशन को। मैं इसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। और कुछ और कमेंट्स आए थे परसेंटेज इरर की रिकॉर्डिंग, कि मेरी सर परसेंटेज इरर कितनी हुई है। तो इन्होंने कहा है, जैसे ज्योति रेड्डी ने 1585 कीबोर्ड एनी चांस। तो जैसे इनकी 1585 हुई है, तो इन्होंने पूछा कि सर मेरा परसेंटेज इरर कितना है। तो परसेंट इरर तो मैं वर्ल्ड के अकॉर्डिंग बता दूंगा कि की स्ट्रोक के अकॉर्डिंग आपकी कितनी परसेंटेज इरर है, लेकिन ये एग्जैक्ट नहीं होगी, क्योंकि आपने क्या टाइप किया है मेरे को क्या पता। आपकी एक्यूरेसी तो एक्यूरेट नहीं बता सकता, लेकिन की स्ट्रोक के अकॉर्डिंग बता दूंगा। तो नियर अबाउट मैं बता दूंगा, लेकिन ओरिजिनल तो आपके रिजल्ट ही में पता चलेगी। जैसे जो कीवर्ड स्ट्रोक होते हैं इसके अकॉर्डिंग एरर निकल आती है, लेकिन आपने बीच में पैसेज में अगर कोई गलती कर दी है तो वो एरर इसमें काउंट नहीं होगी, वो अलग से एक्स्ट्रा एरर काउंट हो गया आएगी। जैसे इन्हें पूछा कि सर फर्स्ट शिफ्ट 1765 क्या होगा, तो आपका क्लियर हो जाएगा, आपको कोई टेंशन नहीं, अगर आपकी बीच में सही है एक्यूरेसी, ज़्यादा गलत नहीं हुआ तो 1747 विल क्वालिफाई और नॉट। तो क्वालिफाई आप अगर एक्यूरेसी मेंटेन किया आपने तो। जैसे राज ई ने पूछा कि मेरे 1744 कीबोर्ड हुआ है तो 96-98% एक्यूरेसी, अगर आपकी इतनी एक्यूरेसी मेंटेन है तो आपका सिलेक्शन मतलब आपकी टाइपिंग टेस्ट क्लियर है। तो मैं आप लोग को तरीका बता देता हूँ किस टाइप से परसेंटेज एक्यूरेसी निकाल दी जाती है अकॉर्डिंग टू कीवर्ड स्ट्रोक, नॉट टू कंप्लीट पैसेज। तो देखिए, जैसे आपने कीवर्ड टाइप किया तो मान लो आपने 1700 की स्ट्रोक टाइप किए हैं, तो इसके अकॉर्डिंग मैं बताता हूँ कि आपकी एक्यूरेसी कैसे निकाली जाएगी। तो टोटल होते हैं 1750 अकॉर्डिंग टू LDC, ये LDC के लिए है। और आपका जो भी टेस्ट हो उसके अकॉर्डिंग टोटल कीवर्ड स्ट्रोक को उठाइएगा और इसी अकॉर्डिंग मैनेज कर लीजिएगा। जैसे जो टोटल कीबोर्ड मेन जो माना जाता है इसका 1750 का है, तो आपने मान लीजिए 1700 वहाँ पे अटेंड किए, तो ये आपने किया है, तो 1750 को इसमें से 1700 को माइनस कर देते हैं, अपॉन में 1750 को रख लेते हैं, इंटू 100 कर देते हैं। 1750 में 1700 माइनस करेंगे तो आएगा 50, अपॉन में 1750 इंटू 100, 0 0 कैंसिल, 5 से इसको काटेंगे, 5 3 15, 5 5 25, इसको कैंसिल आउट कर लेंगे, अप्रॉक्स 2.8 जाएगा लगभग, 2.8 नियर अबाउट। तो इसमें 2.8% एरर आएगी। तो इसी तरह से आप लोग अपनी एक्यूरेसी निकाल सकते हैं। तो आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए, और आगे के फीडबैक के लिए मैं आप लोग को बताता रहूँगा कि क्या करना है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, इस पिटीशन को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिए। इससे जब ज़्यादा नंबर में लोग जुड़ेंगे तभी इस पिटीशन की कोई वैल्यू रहेगी। अगर आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर नहीं करेंगे और इसमें ज़्यादा लोग साइन इन नहीं करेंगे तो इसका कोई असर नहीं होगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा नंबर में लोग इसमें ज्वाइन होंगे तभी इसका असर होगा। मैंने इसको क्रिएट कर दिया है, ये आप लोग को मैं भेजूँगा। चलिए मैं फिर इसको आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूँगा, आप लोग इसको शेयर कीजिए। जितना ज़्यादा ज़्यादा शेयर करेंगे उतना इसका ज़्यादा इम्पैक्ट होगा। जब बड़े लोगों तक पहुँचेगी चीज़ जो हाई लेवल पे है, तब इसका इम्पैक्ट होगा प्रॉपरली। तो मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जिनका एग्ज़ाम क्लियर हो गया वो भी शेयर करें, जिनको प्रॉब्लम हुई है, जिनकी कम स्पीड थी 35 अप्रॉक्स, या जिनका सेंटर सही नहीं मिला है, वो भी इसको शेयर करिए। थैंक यू फॉर एवरीवन वॉचिंग। हमारे साथ फीडबैक के लिए जुड़े रहिएगा।